Assalamu alaikum students, I'm your teacher Muhammad Imran and today we will have our class that is part of the chapter Making of Pakistan, okay? So under that chapter we will have the topic 3rd June 1947 planned today. Before this you know about the background situation of India politically, okay? So you know that the political background of India was so disturbed those days because of the question of the division of India, as Muslim League was not ready for any sort of acceptance, okay, except the demand of Pakistan, while on the other hand Congress was trying its level best to avoid the question of the division of India, okay, and to exert their full force and full focus only on the freedom of India from the British occupation. So on the other hand, as the World War II came to an end by then, okay, so the British were now free to discuss such problems regarding the political issue of India. So therefore, after the failure of Cripps mission, okay, there came the Cabinet mission plan for India in order to reach some political understanding among between the two parties. In the Cabinet mission, one of the proposals that was given by the Viceroy, that was the foundation of the interim government, okay, that will be accepted both by the Congress as well as by the Muslim League. So Congress and Muslim League both were invited by the Viceroy to form the government. In the first phase, you know that the Muslim League was not ready, and the same was there with Congress. Anyhow, when there was no option left, okay, so the League leaders, leaders of the Muslim League, they had to constantly accept the plan, okay. According to this plan, Nehru was to be nominated as the Prime Minister of India, okay, while there were five Muslim leaders, among whom there was Liaquat Ali Khan and Sardar Abdul Rab Nishtar, Raja Ghazampur Ali Khan, I.I. Chandrigar, okay, Ibrahim Ismail Chandrigar, and similarly Jogendra Nath Mandal. These five members were elected by the Muslim League, while there were six other members that were suggested, okay, by the Congress for the interim government that was to be established in India. So Muslim League had its fears that were just, because you know that under the Congress rule in 1937 in the provinces, whole of the provinces of India, okay, so when they had everything in their hand, the authority of the whole of India, okay, so under the Congress rule the Muslims were suffered in every corner of India. So the Muslim League, it was afraid of the situation that maybe the Congress leaders repeat the same story that was already repeated in 1937 against the Muslims, okay, so they had such type of reservations in mind. Anyhow, both Congress and Muslim League accepted the plan. So as far as failure of the Lord Wavell plan is concerned, you know that it was spared, because whatever there was promised with the Muslim League and Congress, especially with the Muslim League, okay, so contrary to the promises made by the British government, no step was taken in favor of the Muslims, and not to speak of favoring the Muslims, but even they broke their own promises, okay, violated their own words that were already made with the Muslims, that in acceptance of the Cabinet mission, such things and such privileges will be given to every party who accepts the Cabinet mission plan. ठीक है? कुछ उर्दू मिशन प्लान को लेके इंडिया आ रहे थे, तो उन्होंने मतलब साफ तौर पर ऑफिशियली ये कहा था कि जो भी पार्टी इसको मंजूर करेगी उसे बुरी हुकूमत में मतलब दावत दी जाएगी बनाने के लिए. तो अगर छः कांग्रेस पहले तो नखरे कर रही थी इसकी एक्सेप्टेंस के हवाले से, लेकिन बहरहाल उन्होंने प्लान मंजूर कर लिया. इसके साथ साथ कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग के लीडर जो है, उन्होंने भी कैबिनेट मिशन प्लान को बहरहाल बादिल ना ख्वास्ता कबूल कर लिया.
लेकिन इसके बावजूद इस कैबिनेट मिशन प्लान का जो दूसरा हिस्सा था जो कि सूबों की ग्रुपिंग की तश्कील के हवाले से था, तो उसके मुतालिक कांग्रेस गवर्नमेंट ने अपना जो वादा किया था उस वादे को उन्होंने ईफा नहीं किया। ठीक है, सिर्फ कैबिनेट मिशन प्लान का जो आधा हिस्सा था, ठीक है, इसमें मतलब इंटीरियम गवर्नमेंट का क्याम वगैरह दूसरी चीज़ें जो है उन पे अगरचे इंसाजी के हवाले से मतलब इन पे अमल दरामद हुआ, लेकिन जो बुनियादी हिस्सा था ग्रुपिंग की तश्कील का कि ग्रुप ए, ग्रुप बी, ग्रुप सी, ग्रुप ए में कौन से इलाके होंगे, ग्रुप बी में कौन से इलाके शामिल होंगे और इस तरह ग्रुप सी का क्या बनेगा, फिर प्रिंसली स्टेट्स वगैरह का क्या बनेगा, तो ये चीज़ें जो है ये बिल्कुल सरे से ही मतलब इसको हजफ कर दिया गया प्लान से। तो चूँकि अंग्रेज़ हुकूमत ने, बरतानवी हुकूमत ने अपने वादे का पास नहीं रखा, इस वजह से कायदे आज़म मतलब स्टार्ट में उन्होंने मिशन का बायकॉट किया। ठीक है, बायकॉट इसलिए किया कि कायदे आज़म इस प्लान को उसी मतलब सूरत में, उसी शक्ल में देखना चाहते थे जिसका बरतानवी हुकूमत ने, कैबिनेट मिशन प्लान वालों ने मतलब उन्होंने वादा कर रखा था। और जब प्लान नाफिज होने लगा तो मतलब ये देख के कि चीज़ें जो कि जिस पर एग्रीमेंट हुई थी कैबिनेट मिशन प्लान के हवाले से, तो मतलब वो चीज़ें इम्प्लीमेंट नहीं हो रही थी, बल्कि मतलब आप कह सकते हैं कि धोखा हो रहा था मुसलमानों के साथ। मंजूरी से पहले कैबिनेट मिशन की पर अपनी रजामंदी का इजहार करने से पहले कायदे आज़म ने इसको मतलब रद्द कर दिया था। इस वजह से एक 1.5 लाख पैदा हुआ, एक खला पैदा हुआ। ठीक है, और मतलब गुप्त व शनीद आगे ना बढ़ सकी। तो 1.5 लाख के इस तनाजुर को देख के बरतानवी हुकूमत ने, उन्होंने लॉर्ड वेवल को वापस बरतानिया बुलाने का फैसला किया और उसकी जगह लॉर्ड माउंटबेटन को आखिरी वायसराय के तौर पर मतलब इंडिया भेजने का फैसला किया। तो 20 फरवरी 1947 को उस वक्त के बरतानिया के ग्रेट ब्रिटेन के जो प्राइम मिनिस्टर थे लॉर्ड एटली, उन्होंने मतलब हिंदुस्तान की बरसगीर पाक व हिंद की जो सियासी सूरत हाल थी, जो किसी भी मतलब काबिल कबूल हल तक नहीं पहुंच रही थी। ठीक है, काफ़ी मतलब 1885 से लेके 1906 तक, फिर 1900 ये मैं डेट इसलिए आपको बता रहा हूँ, डेट्स के 1885 कांग्रेस के क़याम की तारीख है और 1906 मुस्लिम लीग के क़याम की तारीख है। तो मुस्लिम लीग जब से बनी, ठीक है, हम देखते हैं मुख्तलिफ मौके पर, चाहे वो लखनऊ पैक्ट हो 1916 का या उसके बाद 1928 के जो नेहरू रिपोर्ट थी, उस मौके पे भी हम मतलब देखते हैं कि मुस्लिम लीग जो है इसने अपना सियासी रंग और असर जो है ये दिखाना शुरू कर दिया था। यानी दोनों पार्टियों के दरमियान जो है ये मतलब चपकलश शुरू हो चुकी थी। इसके बाद ख़ास तौर पर हम जो मुज़ाकरात थे लंदन में, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस, जिसकी 3 अदवार 1930 से लेकर 1932 तक मुनक़िद हुए, तो इस मौके पे भी हम देखते हैं कि दोनों पार्टियों का मौक़िफ़ अलहदा अलहदा था। ठीक है, इसके बाद मतलब जो वर्ल्ड वार टू और ख़ास तौर पर कांग्रेस रूल 1937-39, इसके बाद क्रिप्स मिशन 1942, उसके बाद गांधी जिना मुज़ाकरात, इसके बाद फिर मतलब मुख्तलिफ चीज़ें ऐसी आ रही थी। ठीक है, कि अंग्रेज़ बिलाखिर इस नतीजे पर पहुंच गए कि हिंदुस्तान को तकसीम किए बगैर मतलब इस मसले का कोई सियासी हल नहीं है। इस वजह से उन्होंने ऐलान किया लॉर्ड एटली ने कि 20 फरवरी 1947 को उन्होंने अनाउंसमेंट की और उनका ऐलान ये था कि जून 1948 से पहले पहले बरतानिया जो है ये हिंदुस्तान को आज़ाद करके इकतदार हिंदुस्तानी नुमाइंदों को मतलब उनके हवाले करना चाहता है। अच्छा, तो लॉर्ड वेवल को बरतानिया बुलाया गया और उसकी जगह लॉर्ड माउंटबेटन जो है उनको आखिरी वायसराय के तौर पे हिंदुस्तान भेजा गया क्लियर इंस्ट्रक्शंस के साथ। क्लियर इंस्ट्रक्शंस जो कि आपकी किताब में, इससे मुराद ये है कि कोई ऐसा फैसला जो मतलब आपके जो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के दरमियान ऐसा कोई मसला निकल आए जिसको मतलब आप अपने तौर से, अपने जो इख्तियारात हमने आपको तफवीज़ कर रखे हैं, तो उन इख्तियारात को बरोकार लाते हुए आप उस मसले का बहैसियत वायसराय मतलब कोई मुनासिब हल निकाल सकते हैं और ये हल बरतानिया को, ग्रेट ब्रिटेन को भी काबिल कबूल होगा, लिहाजा मतलब बार बार लंदन आने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, तो क्लियर इंस्ट्रक्शंस का ये मतलब है, माउंटबेटन जब हिंदुस्तान आए तो उन्होंने मतलब मुस्लिम लीग के लीडरों से और कांग्रेसी लीडरों से और इस तरह दूसरी पार्टियों के भी
मेंबर्स थे, लीडर्स थे, तो उनसे उन्होंने मुलाकात की, कुछ मतलब तो मुलाकातें उन्होंने कायद अजम मोहम्मद अली जिना, ठीक है, और मुस्लिम लीग के दूसरे जो मतलब अहम लीडर्स थे, लियाकत अली खान, सही है, और इसके अलावा और भी बहुत से नाम थे, तो उनसे भी मिले, और इस तरह कांग्रेसी लीडर्स जो है उनसे भी मिले, ठीक है। और इसके अलावा जो प्रिंसली स्टेट्स थी, शाही रियासतें जिनको और पे आम में कहा जाता है, तो शाही रियासतें भी मतलब हिंदुस्तान में काफ़ी सैकड़ों की तादाद में थी। एक जगह मतलब 567 का फिगर बताया जा रहा है, दूसरी जगह 635 का, बहरहाल जो भी है 550 60 70 के करीब मतलब ये शाही रियासतें थी। तो उन सब के राजाओं, नवाबों और इस तरह जो दूसरे रूलर्स हैं उनको बुलाया गया दिल्ली, और सब के साथ मतलब अलहदा अलहदा या मीटिंग की सूरत में गुफ्त शनीद हुई लॉर्ड माउंटबेटन की, ठीक है। गुफ्त शनीद जो है वायसराय की मुख्तलिफ राजाओं के साथ, मुख्तलिफ पार्टी लीडर्स के साथ किस हवाले से हुई, इसी हवाले से हुई कि हिंदुस्तान की तकसीम और हिंदुस्तान का जो आने वाला मुस्तकबिल है उस ज़िमन में क्या किया जाए, ठीक है। बहरहाल लॉर्ड माउंटबेटन जब उनसे मिले तो सब का नुक्ते नज़र मतलब उन्होंने जान के आखिरकार फैसला उनका इस बात पर मुंतज हुआ कि बरतानवी हुकूमत जो है ये हिंदुस्तान को तकसीम करेगी, इसके अलावा मतलब कोई हल नहीं है जी। अच्छा, तो लॉर्ड माउंटबेटन जब इंदिरा गांधी जो कि नेहरू की बेटी थी, ठीक है, जब ये पढ़ती थी बरतानिया में, तो गालिबन कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में दोनों जो है ये क्लास फेल होते, इस वजह से उन मतलब लॉर्ड माउंटबेटन की हमदर्दी जो है ये फितरी तौर पर नेहरू ख़ानदान की तरफ थी। नेहरू ख़ानदान के साथ उनके मतलब प्राइवेट सेशंस मुनाकिद हुए जिसमें उन्होंने मतलब ऐसे फैसले किए कि जो इनके फेवर में जाते थे कांग्रेस के, ठीक है। यही वजह थी कि क्या में मुस्लिम लीग से लेके ख़ास तौर पर 1940 से लेके 1947 तक जितने भी सियासी असलाहत हुई, सही है, तो हर जगह कांग्रेस ने मुस्लिम लीग का बायकॉट किया, लेकिन ये पहला मौका था कि जब मतलब वो हिंदुस्तान की बरसगीर पाक व हिंद की तकसीम का जिक्र कर रहे थे और इस मौके पे कांग्रेस जो है ये खामोश रही, ठीक है, क्योंकि उनको बावर कराया गया था कि जो पाकिस्तान जो मुजवजा प्लान है पाकिस्तान की तश्कील का, तो मतलब इससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं और मतलब ये आपके पेवर में होगा। यही तो वजह है कि हिंदुस्तान की तकसीम के हवाले से जो पहला प्लान बनाया गया जिसको इम्प्लीमेंट किया जाना था जून 1948 तक, मतलब इक्तदार दोनों ममालिक के हवाले किया जाना था, तो उस प्लान को जब बनाया गया तो इस पर कांग्रेसी कुछ लीडर्स थे उन्होंने इतराज़ात उठाए, ठीक है, क्योंकि उस प्लान में गुरदासपुर, बटाला, फिरोजपुर, पठानकोट, ठीक है, ज़ीरा वगैरह वगैरह ये तहसीलें और अजला जो है डिस्ट्रिक्ट्स ये मतलब पहले पाकिस्तान में शो की गई थी 3 जून प्लान के हवाले से, लेकिन बाद में जब प्लान इम्प्लीमेंट हुआ तो पता चला कि ये अजला तो हिंदुस्तान को भारत को मतलब दिए जाने हैं। तो इसकी क्या है, जब माउंटबेटन ने प्लान तरतीब दे के और जो प्लान मतलब आपको मैं बता रहा था कि 3 जून प्लान 1947 ये मतलब जो प्लान इम्प्लीमेंट हुआ, असल प्लान जो बनाया गया था इसको मतलब दोबारा कांग्रेसी एक नाम है मैं भूल रहा हूँ, ठीक है, लेकिन उसने इस प्लान को ख़त्म करके ख़ुद से 3-4 घंटे के अंदर अंदर एक दूसरा मैप बनाया पाकिस्तान और इंडिया का, ठीक है, जिसमें जिन अजला के मैंने आपको नाम बताए जिस तरह गुरदासपुर और पठानकोट वगैरह वगैरह, तो ये अजला जो है दूसरे प्लान के तहत ये इंडिया में दिखाए गए और मतलब असल प्लान जो है उसको छुपा लिया गया। बहरहाल प्लान को तरतीब दे के लॉर्ड माउंटबेटन वो ख़ुद ले गए मंजूरी के लिए बरतानवी पार्लियामेंट के साथ लंदन, ठीक है, और वहाँ से मतलब मंजूर करा के वो वापस आ गए लॉर्ड माउंटबेटन 1947 मार्च 1947 में वो दोबारा आ गए। अच्छा, तो प्लान की मंजूरी के बाद कांग्रेस और मुस्लिम लीग के जितने मतलब बड़े बड़े लीडर थे उन सब को बुलाया गया लॉर्ड माउंटबेटन की उनके साथ मुलाकात हुई, गुफ्त शनीद हुई, ठीक है। इन लीडरान में कायद अजम मोहम्मद अली जिना और पंडित जवाहरलाल नेहरू, लियाकत अली खान, सरदार पटेल, बलदेव सिंह, सरदार अब्दुल रब निश्तर, ठीक है, वगैरह वगैरह के नाम मतलब ये काबिल ज़िक्र है।
तो इस प्लान के बाद उन्होंने अलीहदा अलीहदा कायद आजम से और लियाकत अली खान के साथ, इस तरह नेहरू के साथ वगैरह वगैरह सब के साथ लॉर्ड माउंटबेटन की अलीहदा निशस्ती भी हुई, ठीक है, मीटिंग्स। लेकिन मतलब फैसला नतीजा वही रहा कि हिंदुस्तान की तकसीम जो है ये मतलब असल इशू है, उसको मतलब तकसीम करके ही किसी सियासी हल की तरफ मतलब बढ़ा जा सकता है। तो बहरहाल इस प्लान के मेन पॉइंट्स क्या थे? अच्छा, तो प्लान ये था, इस सबसे पहले चूंकि पंजाब बड़ा सूबा था, अब भी बड़ा है और उस ज़माने में भी बहुत बड़ा सूबा था, बल्कि 1901 तक जब हमारा सूबा तश्कील हुआ, ठीक है, तो उस ज़माने तक मतलब हमारे सूबे के बेशतर इलाके जो ये भी पंजाब का हिस्सा थे। बहरहाल पंजाब और बंगाल की तकसीम के हवाले से ये फैसला हुआ कि तो दो ग्रुप्स बनाए जाएंगे, एक प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली पंजाब का ग्रुप और दूसरा होगा प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली बंगाल का, ठीक है। तो इस दोनों ग्रुप्स में मतलब मुस्लिम और हिंदू नुमाइंदे जो है मेंबर्स, ये दोनों मतलब इसमें शामिल होंगे, ठीक है। और इनका काम ये होगा, अच्छा इनका काम ये होगा कि तकसीम के हवाले से अपनी आरा पेश करें, ठीक है। दोनों ग्रुप्स में से अगर किसी एक ने भी हिंदुस्तान की बरसगीर पाक व हिंद की तकसीम का मतलब उन्होंने फार्मूला पेश किया कि हम एग्री करते हैं तकसीम के साथ, तो उस सूरत में बंगाल और पंजाब दोनों सूबों को तकसीम करना होगा, ठीक है। और इसके साथ साथ दोनों सूबों के लिए बाउंड्री कमीशन भी बनाया जाएगा ताकि तकसीम के बाद जो नई बाउंड्रियाँ आने वाली है मैप पर, ठीक है, तो उन की हदूद का, उनके सरहदात का तयन किया जा सके। इसके बाद एनडब्ल्यूएफपी का मसला आता है। तो एनडब्ल्यूएफपी में चूंकि यहाँ पर खुदाई खिदमतगार भी थे, बादशाह खान वगैरह, तो इनके हवाले से ये बात तय हुई कि खैबर पख्तूनख्वा जो कि उस ज़माने में नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस या उर्फ़ आम में मुख्तसर तौर पर सूबा सरहद कहलाता था, ठीक है, लेकिन हम खैबर पख्तूनख्वा का नाम इस्तेमाल करेंगे, तो खैबर पख्तूनख्वा में रेफरेंडम कराया जाएगा और रेफरेंडम के ज़रिए मतलब लोग यहाँ के रहने वाले इस बात का फैसला करेंगे कि आया इस सूबे को पाकिस्तान में शामिल होना है या मतलब भारत में। इसके साथ साथ मतलब इस बात का भी फैसला किया गया कि जहाँ तक मतलब कबायली इलाका जात का मसला है, उनकी बात है, तो कबायली इलाका जात के आइनी, सियासी और दीगर मुख्तलिफ मसले जो हैं ये खैबर पख्तूनख्वा या उस वक्त में सूबा सरहद की हुकूमत की फार्मेशन, उसकी तश्कील के बाद मतलब इसको तय किया जाएगा। लेकिन एक बात याद रखिए कि ये एजेंसियाँ ये 1881 से शुरू की गई थी। 1881 में अंग्रेज़ों ने गिलगित एजेंसी बनाई थी, फिर इसके साथ साथ मुलका मलक्कन एजेंसी जिसमें चतराल, स्वात, दीर वगैरह मतलब ये इलाके शामिल थे, और फिर इससे मुंसलिक उन्होंने मतलब खैबर एजेंसी बनाई। खैबर एजेंसी के बाद इन्होंने शिमाली वज़ीरिस्तान, जुनूबी वज़ीरिस्तान, औरंगज़ेब एजेंसी, मोमन एजेंसी, मतलब ये मुख्तलिफ अवकात में इन्होंने 1895 तक ये तमाम एजेंसियाँ बन चुकी थी। तो एजेंसियाँ मतलब वह भी इंसान रहते थे, लेकिन उनके लिए उन्होंने जो ज़ालिमाना कानून और जो सिस्टम मतलब राइज किया, एक कानून जिसका नाम था FCR, फ्रंटियर क्राइम्स रेगुलेशन, ठीक है, तो इसके हम डिटेल में नहीं जा सकते, लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है कि जो बात उन्होंने 1947 में अंग्रेज़ों ने कही थी, ठीक है, कि कबायली इलाका जात का मसला जो है, इसके मसाइल ये खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत हल करेगी। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अभी आप देखिए, ये पिछले साल इन इलाकों को हमारे मतलब सूबे में ज़िम किया गया, इसके मतलब 72 साल गुजर गए, और ये फैसला जो 72 साल बाद मतलब लिया गया, इसको अगर उसी वक्त लिया जाता तो आज मतलब वहाँ पर जो हालात है और जो मतलब पेश आता रहा है अभी तक, ठीक है, तो मतलब हो सकता है ये हालात इस तरह ना होते। अब बारी आती है सूबा सिंध की, ठीक है, तो सिंध का फैसला भी इस सूरत में किया जाना था कि वहाँ के लोग जो है सिंध असम्बली के जो मेम्बर्स है प्रोविंशियल असम्बली, तो उनके मेंबरान ये वोटिंग के ज़रिए इस बात का फैसला करेंगे कि आया हमें हिंदुस्तान में शमूलियत करनी चाहिए या पाकिस्तान में। इस असम्बली में आप याद रखिए कि इसमें कुछ यूरोपियन मेंबर्स भी थे, ठीक है, जो सिंध असम्बली का हिस्सा थे, तो मतलब उनको इस बात से, इस ऑप्शन के इस्तेमाल से रोका गया था, ये मतलब ये इख्तियार उनको हासिल नहीं था, ठीक है, कि वोटिंग के ज़रिए अपनी राय का इजहार कर सके। इसके अलावा बलूचिस्तान, तो बलूचिस्तान उस वक्त
मतलब इसको फुल सूबे के जो इख्तियारात मिलने चाहिए थे, हम कह सकते हैं कि बलूचिस्तान पूरी तरह एक खुद कफील सूबा नहीं था। आप इसको एक नीम सूबा जिस तरह गिलगित बल्तिस्तान का है, ठीक है, या आप कह सकते हैं कि मतलब ये नीम कबायली इलाका और नीम मतलब सूबाई इलाका था। तो बलूचिस्तान में 3 जून 1947 का जो प्लान था इसके हवाले से क्वेटा म्यूनसिपलिटी, ठीक है, इसको इस बात का इख्तियार दिया गया कि बलूचिस्तान का शाही जरगा और क्वेटा म्यूनसिपलिटी दोनों के मेंबरान मिल के इस बात का फैसला करेंगे कि आए बलूचिस्तान को पाकिस्तान में शामिल होना चाहिए या हिंदुस्तान में। इस तरह बांग्लादेश में सिलेट नामी का एक ज़िला था, तो ये एक मुस्लिम अक्सरियती इलाका था, इसके मुतालिक भी ये फैसला हुआ कि सिलेट का फैसला इस तरह हुआ चूँकि ये एक मुस्लिम अक्सरियती इलाका था, लिहाजा इसके बारे में कहा गया कि खैबर पख्तूनख्वा की तरह यहाँ पे भी रेफरेंडम होगा, लेकिन रेफरेंडम तब होगा जब सूबा जो है बंगाल इसको मतलब मुस्लिम अक्सरियती इलाके और हिंदू अक्सरियती इलाकों में तकसीम किया जाएगा, तो उसके बाद सिलेट पर रेफरेंडम होगा। इस तरह नन मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस कुछ और भी थे जिसमें पूरा का पूरा आसाम, इसके अलावा बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, कंबाइंड प्रोविंसेस, मुंबई और मद्रास, मद्रास को आजकल चिनाई कहा जाता है, ठीक है, तो मतलब ये इलाके जो है सूबे ये मुकम्मल तौर पर इंडिया का हिस्सा होंगे। 7 नंबर पर प्रिंसली स्टेट्स की बात है, तो आपको मैंने बताया कि 567 कुछ बुक्स 567 दिखाती है, 567 कुछ बुक्स 635 दिखाती है, बहरहाल जो भी है तो इस बात पर सब एग्री है कि ये मतलब प्रिंसली स्टेट्स की तादाद जो है ये 550 से ज़्यादा थी, सही है। तो प्रिंसली स्टेट्स में ज़िला स्वात, चतराल, दीर, अम्बेला, ठीक है, और बहावलपुर पाकिस्तान में, मकरान, कलात वगैरह वगैरह, इस तरह इंडिया में भोपाल, हैदराबाद, दक्कन, जूनागढ़, ठीक है, मनावादर, कश्मीर, जम्मू, ये सबसे बड़ी स्टेट्स थी। तो स्टेट के बारे में 3 जून 1947 का प्लान ये कहता था कि मतलब स्टेट्स के रियासतों की शाही रियासतों के जो हुक्मरान हैं, ठीक है, तो उनको अपनी स्टेट अपनी रियासत के मुफाद को मद्देनज़र रखते हुए और अपने आवाम की मर्ज़ी को मतलब उसमें शामिल करते हुए ये फैसला करना होगा कि मतलब हम इंडिया को ज्वाइन करें या पाकिस्तान को। लेकिन इसमें मतलब इस बात का ख्याल रखा जाना था कि कोई ऐसा सूबा जिसकी जुग्राफियाई हदूद पाकिस्तान से ना मिलती हो, या सॉरी सूबा नहीं स्टेट, या कोई ऐसी मतलब शाही रियासत स्टेट जिसकी मतलब हदूद जो है ये इंडिया के साथ ना मिलती हो। मसलन सादा सी बात ये है, ये पाकिस्तान का मैप हुआ, ठीक है, अगर कोई रियासत यहाँ पर पाकिस्तान के बीचों बीच मौजूद है और इसके इर्द गिर्द पाकिस्तान का रकबा है और मतलब यहाँ पर हिंदू मेजॉरिटी के लोग बसते हैं, तो और उसका राजा भी फर्ज करी हिंदू हैं, तो मतलब ये स्टेट किसी भी सूरत इंडिया का हिस्सा नहीं बन सकी क्योंकि इसके इर्द गिर्द मतलब पाकिस्तान का जुग्राफिया पाकिस्तान की ज़मीन हुआ है। इस तरह मतलब हैदराबाद, दक्कन, जूनागढ़, मनावादर वगैरह ये भी ऐसी रियासतें थी जिनके मुतालिक भी मतलब इसी फैसले का इतलाक होता था, और यही वजह है कि 3 जून प्लान में इन इलाकों ने पाकिस्तान में शमूलियत का इसकी ख्वाहिश का इजहार किया, लेकिन चूंकि इनकी बाउंड्री या टेरिटोरियल बाउंड्रीज जो है ये पाकिस्तान के साथ नहीं मिलती थी, इस वजह से ये तमाम के तमाम इलाके जो है इन पर मतलब इंडिया ने कब्ज़ा कर लिया क्योंकि रूल्स के तहत प्लान्स के तहत यही होना था। मेरा ख्याल है अब तक ये काफ़ी था और इस प्लान का जो बाकी हिस्सा है इसको हम इंशाल्लाह कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। थैंक यू वेरी मच।